press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Hello and welcome to Phoenix Educare. Welcome to the question bank of 10th Maharashtra Board History. Today we are going to discuss the second chapter of history. You must be knowing the name of the chapter. It is Historiography, Indian Tradition. I have already uploaded the video of first chapter. So please go and see that video. Now let us begin with the second chapter. The first question is, choose the correct options from the given options and complete the sentence. Again, the question is complete the sentence. So you have to choose the option and write the full sentence and underline the answer. If you take this example, then Dash was the first Director General of Archaeological Survey of India. Answer is Alexander Cunningham. So you have to write Alexander Cunningham, underline it, was the first Director General of Archaeological Survey of India. This is the way you have to write the answer. Second question, Dash translated Sanskrit text of Hitopadesh in German language. So answer is Frederick Max Muller. Raj Tarangini is the history of Kashmir. Then Mahatma Phule unfolded the history of Shudrati Shudra communities in his book Gulamgiri. Name of the book is Gulamgiri. The Untouchables and Who Were Shudras was written by Dr. Babasaheb Ambedkar. So name of the book written by Mahatma Phule is Gulamgiri. Nationalist writing in Maharashtra was inspired by Vishnu Shastri Chipalonkar. The correct answer is Vishnu Shastri Chipalonkar. Identify the wrong pair and rewrite. So wrong pair identify karna hai aur wapas correct karke likhna hai, rewrite karke likhna hai, wapas correct pair likhna hai. So who were Shudras? Babasaheb Ambedkar. This is correct. Stri Purush Tulna, feminist history. This is correct. Feminist writing. Indian War of Independence 1857. So yahan likha hai option Marxist history. Ye galat hai. Iska correct aayega nationalist history. So Indian War of Independence 1857 was written by Vinayak Damodar Savarkar. Correct option is nationalist history. Then Grand of Colonial History, ये correct है. Second question, Mahatma Phule Gulamgiri, correct. Dr. Babasaheb Ambedkar, Who Were Shudras, correct. Pandita Ramabai Stri Purush Tulna, ये wrong है option. ये जो pair है wrong है. Correct option है Pandita Ramabai, The High Caste Hindu Woman. Govinda Sakaram Sardesai, Marathi Riyasat, correct. इनको Riyasatkar भी बोलते हैं. Third question, Ziauddin Barani, Tariq e Mubarak Shahi, wrong. Correct है Tariq e Fizur Shahi. Ziauddin Barani का बुक का नाम था तारिक ए फिजूर शाही. हसन निज़ामी, तजुल मसीर, मिनाज सिराज, तबाकत ए नसीरी, तैमूर लैंग का तुजुके तैमूरी, ये सब बुक्स करेक्ट है. ठीक है. सर अलेक्सेंडर कनिंगम एंशंट साइट्स वेर एस्कैवेटेड. जब अलेक्सेंडर कनिंगम डायरेक्टर जनरल थे आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, तो एंशंट साइट्स को डिस्कवर किया था, एस्कैवेशन हुआ था. माउंट शोड एल्फिस्टन गवर्नर जनरल ऑफ बॉम्बे, दिस इज करेक्ट. अभी मुंबई बोलते हैं, पहले बॉम्बे बोलते थे. सर विलियम जोन्स, फाउंडर ऑफ एशियाटिक सोसाइटी, दिस इज करेक्ट. देन फ्रेडरिक मैक्स मुलर, देखो कितना एकदम, ये बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, ट्विस्ट करके दिया हुआ है. क्या सिर्फ गलत है इसमें? सिर्फ इसमें फ्रेंच गलत है, बाकी सब सही है. फ्रेडरिक मैक्स मुलर ट्रांसलेटेड हितोपदेश इन जर्मन आएगा, यहाँ फ्रेंच की जगह आएगा जर्मन. सो इतना ही गलत है. तो आपको लगेगा हितोपदेश मतलब फ्रेडरिक मैक्स मुलर, ऐसा नहीं है. ध्यान से पढ़ना है पूरे ऑप्शन को. डू एज डायरेक्टेड, जेम्स मिल, हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया, ये बुक लिखा था जेम्स मिल ने, हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया. ग्रैंड डफ ने बुक लिखा था द हिस्ट्री ऑफ मराठास. माउंट स्टुअर्ट एल्फिस्टन ने बुक लिखा था हिस्ट्री ऑफ इंडिया. ध्यान रखो जेम्स मिल के बुक का नाम है हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया, माउंट स्टुअर्ट एल्फिस्टन के बुक का नाम है द हिस्ट्री ऑफ इंडिया. एस ए डांगे, श्रीपाद अमृत डांगे, उनका बुक है प्रिमिटिव कम्युनिज्म टू स्लेवरी. देन डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर, हू वेयर शुद्रास. ठीक है, ये याद रखो, इसमें कन्फ्यूजन होता है जेम्स मिल और माउंट स्टुअर्ट एल्फिस्टन के बुक्स में. कंप्लीट द कंसेप्ट मैप. तो यहाँ आइडियोलॉजिकल स्कूल्स ऑफ हिस्टोरिकल हिस्टोरियोग्राफी इन द पोस्ट इंडिपेंडेंस इरा. तो यहाँ इसका आंसर है मार्क्सिस्ट हिस्ट्री, सबाल्टर्न हिस्ट्री, फेमिनिस्ट हिस्ट्री. अगर आपको देखना है कि इसका आंसर कहाँ दिया है, तो यहाँ उसका, सॉरी, यहाँ उस, इसका आंसर यहाँ दिया हुआ है. द हिस्टोग्राफी ऑफ दिस इरा वॉज इन्फ्लुएंस बाय आइडियोलॉजिकल स्कूल, मार्क्सिस्ट हिस्ट्री, सबाल्टर्न हिस्ट्री, फेमिनिस्ट हिस्ट्री. तो टेक्स्ट बुक में ध्यान से पढ़ो, मैं पहले से बता रहा हूँ, टेक्स्ट बुक पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है. देन कंप्लीट द टेबल, फेमिनिस्ट हिस्टोरियंस, फेमिनिस्ट हिस्टोरियंस और उनकी राइटिंग. तो ये पूरा आपको इसका आंसर, ये फेमिनिस्ट हिस्टोग्राफी जो भी है इसमें मिलेगा सब आंसर. ठीक है, मैं बताता हूँ आंसर. ताराबाई शिंदे, स्त्री पुरुष तुलना, उनका बुक है. पंडिता रमाबाई, द नेम ऑफ द बुक इज द हाई कास्ट हिंदू वुमेन. मीरा कोसंबी, उनका बुक का नाम है क्रॉसिंग थ्रेशोल्ड्स, फेमिनिस्ट एसे इन सोशल हिस्ट्री. डॉक्टर शर्मिला रेगे,
उनका बुक है, उनके राइटिंग है, राइटिंग कास्ट, राइटिंग जेंडर, रीडिंग दलित वुमेन्स टेस्टिमनीज, ये उनका बुक है शर्मिला रेगे का, यहाँ सब दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ आंसर है शर्मिला रेगे, राइटिंग कास्ट, राइटिंग जेंडर, रीडिंग दलित वुमेन्स टेस्टिमनीज। देन कंप्लीट द फॉलोइंग कंसेप्ट मैप, इसमें कोई भी आप नाम लिख सकते हो चार, नेशनलिस्ट हिस्टोग्राफर्स ऑफ इंडिया, नेशनलिस्ट आएंगे महादेव गोविंद रानाडे, विष्णु शास्त्री चिपलूनकर, विनायक दामोदर सावरकर, राजेंद्र लाल मिश्रा, और या इसमें से भी आप लिख सकते हो कोई भी जो आपको याद होता है, ये तीन इंपॉर्टेंट है, इसमें भी से भी आपको याद रहता है तो लिख सकते हो ये, ठीक है। देन राइट अ शॉर्ट नोट, ओरिएंटलिस्ट हिस्टोग्राफर्स, ओरिएंटलिस्ट बेसिकली कौन होते हैं, ओरिएंटलिस्ट होते हैं यूरोप के लोग, जो यूरोप के या ईस्ट वेस्टर्न कंट्रीज के लोग थे, लेकिन उनको एशिया के बारे में, ईस्ट के बारे में, जो ईस्टर्न सिविलाइजेशन है वर्ल्ड के ईस्ट में जो है, जैसे ईस्टर्न हेमिस्फीयर में इंडिया है, एशिया पूरा कॉन्टिनेंट है, उसके बारे में उनको पढ़ने का वो क्यूरियस थे, देवर क्यूरियस टू स्टडी अबाउट द ईस्टर्न सिविलाइजेशन, ओके, सो दिस पीपल आर नोन एज ओरिएंटलिस्ट। तो ये ओरिएंटलिस्ट लोगों ने अपना जो हिस्टोग्राफी लिखा उसमें कुछ एग्जाम्पल्स है, जैसे पहले देखो सर विलियम, पॉइंट्स लिखना है, पहले क्या लिखना है, हु आर ओरिएंटलिस्ट, ये पैराग्राफ लिखना है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, जो वैदिक ट्रेडिशंस थे, संस्कृत लिटरेचर था, वो उन्होंने अपने लैंग्वेज में, यूरोपियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया, क्योंकि वो उन्होंने उनको लगा कि यूरोपियन लैंग्वेज और संस्कृत लैंग्वेज, ये इसके बीच में सिमिलैरिटीज है, इसलिए संस्कृत को मदर ऑफ ऑल लैंग्वेजेस बोलते हैं, ठीक है। तो उसके बाद मदर ऑफ ऑल इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस, कौन सा लैंग्वेज है, संस्कृत लैंग्वेज। अभी एग्जाम्पल लिखो, देखो अभी ओरिएंटलिस्ट लोगों ने इंडिया में क्या क्या काम किया, उसमें से एक था विलियम जोन्स, ही फाउंडेड अ एशियाटिक सोसाइटी इन कोलकाता। देन ओरिएंटलिस्ट स्कॉलर्स, फ्रेडरिक मैक्समुलर, मैक्समुलर ने क्या किया था, संस्कृत का जो टेक्स्ट था हितोपदेश, उसको जर्मन में कन्वर्ट किया, उस जर्मन में उसको ट्रांसलेट किया था, 50 वॉल्यूम्स पब्लिश किए थे उसने। बाद में सैक्रेड बुक ऑफ ईस्ट, द सैक्रेड बुक ऑफ ईस्ट, ही ऑल्सो कंपाइल्ड ऋग्वेदा, ऋग्वेद एंड पब्लिश वेरियस वॉल्यूम्स इन जर्मन। तो ये इसके इसका काम है लिखना है सेकेंड पॉइंट। लेटली एडवर्ड सेड, अ स्कॉलर हु हैड रीइवैल्यूएटेड द ओरिएंटलिस्ट राइटिंग, हैज थ्रोन लाइट्स ऑन इंपीरियलिस्टिक इंटरेस्ट ऑफ ओरिएंटलिस्ट स्कॉलर्स। अब ये जो ओरिएंटलिस्ट थे उनको था अट्रैक्शन इंडिया के बारे में या वेस्टर्न ईस्टर्न कंट्रीज के बारे में, लेकिन फिर भी इनका मेन इंटेंशन यही था कि वापस कि इंडिया का जो कल्चर है उसको हेल्प करते थे प्रमोट करने के लिए, लेकिन फिर भी उनका मानना था कि वेस्टर्न कंट्रीज ही ज़्यादा पावरफुल है या वेस्टर्न कंट्रीज ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट देना चाहिए उसको। सो उनके जो इंपेरियलिस्टिक मेंटालिटी थी वो गई नहीं थी, ठीक है। देन नेशनलिस्ट हिस्टोग्राफी, नेशनलिस्ट हिस्टोग्राफी डायरेक्टली यहाँ दिया हुआ है, तो उसमें से कुछ नाम लिखो। अभी क्या हुआ था, ये जो ओरिएंटलिस्ट थे या जो कॉलोनियल हिस्टोग्राफर्स थे, उन लोगों ने क्या किया था, जो इंडिया का जो कल्चर है, इंडिया का ट्रेडिशन है, उसको खराब बताया था। तो उन लोगों ने बोला कि इंडिया का कल्चर खराब है, इंडिया का कस्टम्स खराब है, ट्रेडिशंस खराब है। लेकिन जो इंडियन हिस्टोरियंस थे, नेशनलिस्ट मतलब क्या, देश प्रेमी अपने जो हिस्टोरियंस थे, उन्होंने बताया कि नहीं, अपना जो पुराना, जो ब्रिटिशर्स ने अपनी बदनामी की है उसको हम अच्छा करेंगे, उसके बारे में बुरी बातें लिखी है उसको करेक्ट करेंगे। सो उन लोगों ने जो इंडिया का एंशियंट ग्लोरी था, सेल्फ एस्टीम था इंडियन रीडर्स का, वो प्रमोट करने के लिए कुछ बुक्स लिखे, दैट इज नोन एज नेशनलिस्ट हिस्टोग्राफी। सम एग्जाम्पल्स, विष्णु शास्त्री चिपलूनकर, देन महादेव गोविंद रानाडे, ये सब एग्जाम्पल आप लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ ये आपको लिखना है, इसमें से चार पॉइंट्स बना के आप लिखो। देन सब अल्टर्न हिस्ट्री, सब अल्टर्न मतलब बेसिकली क्या होता है, जो पुअरेस्ट ऑफ पुअर लोग है, जो सोसाइटी के लास्ट स्टेज वाले लोग रहते हैं, सब उनके बारे में लिखा हिस्ट्री में। सो ये जो एंटोनियो ग्रामस्की, ये इटालियन हिस्टोरियन था, उसने स्टार्ट किया था कि उसने बोला कि हिस्ट्री मतलब क्या है, जो गरीब लोग हैं उनके बारे में भी लिखो, बिकॉज दिस पीपल आर मोस्ट इग्नोर्ड पीपल इन एनी सोसाइटी, सो वी हैव टू राइट अबाउट दोज पीपल ऑल्सो। सो एंटोनियो ग्रामस्की स्टार्टेड इन इटली, देन आफ्टर दैट देर वर मेनी हिस्टोरियंस इन इंडिया ऑल्सो स्टार्टेड राइटिंग अबाउट द लोअर मोस्ट बॉटम मोस्ट रैंक्स ऑफ द सोसाइटी, जो सबसे लोअर कैटेगरी के लोग जिनको बोला जाता था, ये उनके बारे में लिखना स्टार्ट कर दिया, ओके। सो सबाल्टर्न का मीनिंग क्या है, बॉटम मोस्ट रैंक्स, बॉटम मोस्ट मतलब क्या, सोसाइटी में सबसे नीचे जो होते हैं लोग, गरीब होते हैं या फिर लोअर कास्ट के होते हैं, उनके बारे में। सो देर इज वन एग्जाम्पल, रंजीत गुहा, उन्होंने भी लिखा सबाल्टर्न हिस्ट्री या पुअर लोगों के बारे में लिखा। देन महात्मा ज्योतिराव फुले एंड बाबा साहेब अम्बेडकर, ये आपको पॉइंट्स आना ही चाहिए क्वेश्चन में, आंसर में। महात्मा फुले अनफोल्डेड द हिस्ट्री ऑफ शुद्र, शुद्र मतलब क्या, गरीब, और अति शुद्र मतलब एकदम अति गरीब एकदम, ठीक है, पुअरेस्ट ऑफ पुअर, तो उनके बारे में लिखा। बुक का नाम है गुलामगिरी, शुद्राति शुद्रा इंडिकेट्स बॉटम मोस्ट रैंक्स ऑफ द सोसाइटी। देन महात्मा, देन बाबा साहेब अम्बेडकर, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर, उन्होंने भी दलित्स के लिए बहुत अच्छा काम किया, उन्होंने भी बुक लिखे दो, बुक का नाम है हु आर शुद्रास एंड अनटचेबल्स, ओके। देन ये दिस आर सम एग्जाम्पल्स, अगर क्वेश्चन पूछा गिव टू एग्जाम्पल्स ऑफ सब अल्टर्न हिस्ट्री,
दो एग्जांपल्स, एक्चुअली हमारे पास तीन एग्जांपल्स है. पहला है रंजीत गुहा वाला एग्जांपल, देन महात्मा फुले, एंड देन बाबा साहेब अम्बेडकर. इन्हों देन कॉलोनियल हिस्टोग्राफी. कॉलोनियल मतलब क्या, जो ब्रिटिश ऑफिसर्स आए थे जिन्होंने अपने ऊपर रूल किया वो लोगों ने भी अपना हिस्ट्री लिखा. जैसे ग्रैंड डफ ने मराठा हिस्ट्री लिखा, कॉलोनियल टॉड ने राजस्थान का हिस्ट्री लिखा. तो ये लोग वहाँ काम करते थे. ग्रैंड डफ महाराष्ट्र में काम करता था, उसने भी रिसर्च किया, उसने भी अपना हिस्ट्री लिखा, मराठास का हिस्ट्री लिखा. ठीक है, देन कॉलोनियल टॉड ने राजस्थान का हिस्ट्री लिखा, विलियम विल्सन हंटर ने भी हिस्ट्री लिखा. तो यहाँ उसका आंसर है. कॉलोनियल हिस्टोग्राफी में आपको सिर्फ मेन मेन पॉइंट्स लिखने हैं. ठीक है, तो इसमें कुछ थे जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे, उन लोगों ने इंडिया का हिस्ट्री लिखा. तो ये यहाँ ये जो मैंने बताया, सब एग्जाम्पल्स बताया, वो इंडिया में थे. ठीक है, ग्रैंड डफ वगैरह इंडिया में काम करते थे, बाहर भी था. जैसे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है ब्रिटेन में, वहाँ भी इंडिया के हिस्ट्री के बारे में लिखा गया है. तो कौन लोग थे जिन्होंने इंडिया का हिस्ट्री लिखा, वो थे द अर्ली स्कॉलर्स हु स्टडीड एंड रोट इंडियन हिस्ट्री वर मेनली ब्रिटिश ऑफिसर्स. जैसे ग्रैंड डफ, कॉलोनियल टॉड, ये सब ब्रिटिश ऑफिसर्स थे. एंड क्रिश्चियन मिशनरीज. मिशनरीज मतलब क्या, क्रिश्चियन रिलीजन में कुछ लोग होते हैं जो गरीब लोगों के जाके सेवा करते हैं. तो ये ऐसे मिशनरीज थे, वो इंडिया में काम करने आए थे, उन्होंने भी कुछ इंडिया के बारे में लिखा हुआ है उनके डायरीज में या उनके बुक्स में. सो ये भी हमारे लिए सोर्स ऑफ हिस्ट्री है. सो क्रिश्चियन मिशनरीज देर प्रिजुडाइज. प्रिजुडाइज मतलब क्या, कि हैविंग रॉन्ग ओपिनियन अबाउट समबडी विदाउट नोइंग द फैक्ट. कि कुछ फैक्ट पता नहीं था उनको इंडिया के बारे में, इंडिया के कस्टम्स के बारे में, ट्रेडिशंस के बारे में, बट उनका बुरा बातें दिखी उन्होंने इंडिया के बारे में. सो देयर प्रिजुडाइज इज क्लियरली रिफ्लेक्टेड इन द वे सम ऑफ देम हैव रिडिक्यूल्ड. रिडिक्यूल्ड मतलब क्या, एकदम बुरा बोला है इंडियन कल्चर को. ठीक है, देयर राइटिंग्स हैज बीन यूज्ड टू जस्टिफाई द कॉलोनियल ब्रिटिश रूल. अब ये क्या बोलते थे, इंडिया के लोग ही यूजलेस है, वो अपना रूल नहीं कर सकते, इसलिए ब्रिटिश का होना वहाँ इंपॉर्टेंट है. तो ये जस्टिफाई करते थे ब्रिटिश के रूल को अपने बुक्स में. ठीक है, द फाइव वॉल्यूम्स ऑफ कैम्ब्रिज हिस्ट्री ऑफ इंडिया पब्लिश ड्यूरिंग 1922 टू 1937 आर डिस्टिंक्ट एग्जाम्पल्स ऑफ कॉलोनियल हिस्ट्री. तो ये आप इतना पैराग्राफ लिख सकते हो. एक्स्ट्रा पॉइंट्स के लिए आप ये इनके बारे में भी लिख सकते हो, जेम्स मिल, देन माउंट स्टुअर्ट एल्फिस्टन, ग्रैंड डफ, ये लोग भी कॉलोनियल हिस्टोग्राफी बोल सकते हैं हम उनको, उसके एग्जाम्पल से. देन एक्सप्लेन द फॉलोइंग स्टेटमेंट विद रीजन. अभी गिव रीजन. राइटिंग ऑफ रीजनल हिस्ट्री रिसीव्ड अ मोमेंटम. बकर इज अ इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स. अब ये दो अलग अलग क्वेश्चन है. पहला ये क्वेश्चन है, राइटिंग ऑफ रीजनल हिस्ट्री रिसीव्ड अ मोमेंटम. ये क्वेश्चन हम देखते हैं. और रीजनल हिस्ट्री क्या होता है, कि एक पर्टिकुलर रीजन के बारे में हम लिख रहे हैं. जैसे महाराष्ट्र के बारे में हिस्ट्री लिखना चालू हो गया, तमिलनाडु के बारे में हो गया. ठीक है, तो ये कहाँ स्टार्ट हुआ, देखो. जैसे इंडिया के कुछ हिस्टोरियंस थे जिनको पता चला कि ब्रिटिशर्स ने जो भी हिस्ट्री लिखा है वो गलत है. वन एग्जाम्पल इज राजवाड़े, देन विनायक दामोदर सावरकर. ही रोट अ बुक 1857 वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, जिसमें उन्होंने बताया कैसे इंडियंस ने मिल के फाइट किया और ब्रिटिशर्स को कड़ी टक्कर दी 1857, जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ था. ठीक है, सो उनसे इंस्पायर होके बहुत सारे लोग अपने अपने एरियाज में अपना अपना हिस्ट्री लिखने लगे. जो ब्रिटिशर्स ने लिखा हुआ है वो गलत बताने लगे उसे. सो नेशनलिस्ट हिस्टोग्राफी प्रोवाइडेड अ मोमेंटम इन राइटिंग ऑफ रीजनल हिस्ट्रीज टू. एज अ रिजल्ट द अटेंशन ऑफ हिस्टोरियंस वॉज ड्रॉन टू द ज्योग्राफिकल कंडीशन ऑफ हिस्ट्री ऑफ साउथ इंडियन रीजन. तो साउथ इंडिया में भी कुछ लोग लिखने लगे. ठीक है, तो ये कहाँ से इंस्पायर हुए थे, जो हर एक रीजन में थे. रीजनल हिस्ट्री मतलब क्या, हर एक रीजन में, जैसे महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, केरला में. ये कहाँ से इंस्पायर हुए थे, ये इंस्पायर हुए थे नेशनलिस्ट हिस्ट्री हिस्टोरियंस से. एग्जाम्पल इज विनायक दामोदर सावरकर, वी के राजवाड़े, देन विष्णु शास्त्री चिपळूणकर. इन लोगों से इंस्पायर हुए थे. ये चिपळूणकर, विष्णु शास्त्री चिपळूणकर ये महाराष्ट्र में ही थे. महादेव गोविंद रानाडे भी, उनका ज़्यादा काम महाराष्ट्र में है. लेकिन बाकी विनायक दामोदर सावरकर जो इंडिया में फेमस लीडर थे, तो उनसे इंस्पायर होकर कुछ लोगों ने अपना अपना एरिया के बारे में भी लिखने लगे. ठीक है, दैट इज़ रीजनल हिस्ट्री. उसका मोमेंटम मिला. मोमेंटम मतलब क्या, बहुत सारे लोग और लिखने लगे. बकर इज़ अ इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम दिस चैप्टर. सो बकर बेसिकली राइट्स अबाउट मिडिवल इंडिया. मिडिवल इंडिया में हमें बकर में मिडिवल इंडिया के बारे में हिस्ट्री लिखा हुआ है. मिडिवल इंडिया के बारे में इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है. बेसिकली ये सब मोस्टली मराठास हिस्ट्री के बारे में लिखा हुआ है. सो यहाँ से आंसर लिखना है आपको, बकर से लेके ये लास्ट तक. ये 3-4 मार्क्स का क्वेश्चन आया तो पूरा लिखो, 3 मार्क्स का आया तो इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखो. ये सब ज़्यादा एग्जाम्पल्स देने की जरूरत नहीं है. मेन क्या है, देखो, बकर इज अ इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट इन मिडिवल टाइम. वाई? बिकॉज इट कंटेन्स एलिजीज ऑफ हीरोज. हीरोज के जो स्टोरीज है उनके बारे में लिखा गया है. स्टोरीज ऑफ हिस्टोरिकल इवेंट, बैटल, लाइफ ऑफ ग्रेट मैन. सो अगर हमें मराठा हिस्ट्री पढ़ना है तो हम बकर रिफर कर सकते हैं, क्योंकि उसमें सब लिखा गया है. मराठी बकर्स आर ऑफ वेरियस टाइप. सभासद बकर, दैट इज रिटन बाय कृष्णाजी आनंद सभासद. इट हैज द इन्फॉर्मेशन अबाउट छत्रपति शिवाजी महाराज. तो ये एग्जाम्पल दे सकते हो. भाऊ साहेबांची बकर, जो पानीपत की वॉर के बारे में, उसके लिए अलग बकर भी है, पानीपतची बकर. ये दो अलग अलग बकर है.
अगर हमें थर्ड बॉटल ऑफ पानीपत के बारे में सीखना है तो देन वी कैन रिफर बकर. सो दिस प्रूव्स दैट बकर इज अ इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट. बकर इज अ इम्पॉर्टेंट हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट विच हेल्प्स अस टू स्टडी द हिस्ट्री ऑफ मिडिवल इंडिया. सो ये यहाँ भी, ये भी ऐड कर सकते हो. बकर कैन बी डिवाइडेड इनटू वेरियस टाइप्स, बायोग्राफीज ऑफ किंग. लास्ट में कंक्लूड कैसे करना है, सो वी कैन कम टू अ कंक्लूजन दैट बकर इज अ इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट एंड इट हेल्प्स अस टू स्टडी हिस्ट्री. ओके, राज तरंगिनी इज क्वाइट क्लोज टू कंसेप्ट ऑफ मॉडर्न हिस्टोग्राफी. अब मॉडर्न हिस्टोग्राफी में हम क्या करते हैं, सब रिसर्च करते हैं, हम ब्लाइंडली कुछ एक्सेप्ट नहीं करते. वैसे ही राज तरंगिनी में है. कालहाना ने जो बुक लिखा राज तरंगिनी, राज तरंगिनी इज हिस्ट्री ऑफ कश्मीर, तो ये पैराग्राफ आपको लिखना है, यह आंसर आएगा उसका. द स्टाइल ऑफ राइटिंग राज तरंगिनी हिस्ट्री ऑफ कश्मीर बाय कालहाना इन 12th सेंचुरी सी इज क्वाइट क्लोज टू कंसेप्ट ऑफ मॉडर्न हिस्ट्री. क्या बोला कालहाना ने, देखो कालहाना हिमसेल्फ सेज दैट ही रोट दिस टेक्स्ट आफ्टर क्रिटिकली एग्जामिनिंग वेरियस सोर्स लाइक इंस्क्रिप्शन, कॉइन्स, रिमेन्स ऑफ एंशियंट मॉन्यूमेंट्स, डायनास्टिक रिकॉर्ड्स. ये सब चीज़ें उसने रिकॉर्ड, ये सब चीज़ें इंस्क्रिप्शन थे या कॉइन्स थे, ये सब उसने रिसर्च किया. जैसे आज हम हिस्ट्री लिखने के टाइम रिसर्च करते हैं, वैसे ही उसने 12th सेंचुरी में टेक्निक यूज़ किया था. सो बिकॉज ऑफ दिस राज तरंगिनी कैन बी कॉल्ड एज इज क्लोज टू कंसेप्ट ऑफ मॉडर्न हिस्टोग्राफी. पीपल बिगेन टू एड्रेस जी एस सरदेसाई एज रियासतकार. इनके बारे में एक अलग पैराग्राफ दिया हुआ है, एक बॉक्स दिया हुआ है, वो बॉक्स ही आपको लिखना है. ठीक है, मराठी रियासतकार, ये उसका आंसर है. पब्लिकेशन ऑफ मराठी रियासत, ये उसका आंसर है, ये इतना लिखो. देन रीड दिस एक्सट्रैक्ट, रीड दिस पैसेज एंड यू हैव टू राइट द आंसर्स. सो मैं रीड नहीं करूँगा, बेसिकली ये टेक्स्ट बुक से ही दिया हुआ है. आपको पता होगा ये जो कॉपर प्लेट मिला था सोहगराव में, यूपी में, उसके बारे में यहाँ टेक्स्ट बुक में दिया है, यही पैराग्राफ उठा के दिया हुआ है. तो अगर आप टेक्स्ट बुक रेगुलरली रीड करते हो तो आप कोई भी आंसर कर सकते हो. सो इन विच स्टेट वॉज सोहगुरा कॉपर प्लांट फाउंड, कॉपर प्लेट फाउंड, जैसे मैंने आंसर बताया उत्तर प्रदेश. वेयर एल्स कैन यू फाइंड द मार्क्स फाउंड ऑन सोहगुरा कॉपर प्लेट. सोहगुरा कॉपर प्लेट पे जो भी मार्क्स है वो कहाँ मिले, वो मिले हैं कॉइन पे. पंच मार्क्ड कॉइन्स थे, उसके ऊपर भी मिला हुआ है इंस्क्रिप्शन. जो भी सोहगुरा कॉपर प्लेट पे जो इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ के जो कॉइन्स है उनके ऊपर भी है. विच हिस्ट्री वी कैन नो फ्रॉम सोहगुरा कॉपर प्लेट. अभी सोहगुरा कॉपर प्लेट से हमें क्या पता चलता है, अगर आप ये रीड करोगे तो आपको पता चलेगा कि ये मौर्यन टाइम पे, मौर्या जब भी रूल करते थे तभी ये सोहगुरा कॉपर प्लेट बनाया गया है. ठीक है, उसके ऊपर जो भी लिखा गया है, और ये लिखा है ब्राह्मी स्क्रिप्ट में. बेसिकली इसमें से क्या समझता है आपको कि अगर आप ये देखोगे कॉपर प्लेट तो यहाँ आपको कुछ हट्स दिख रहे हैं. ठीक है, ये हट्स में ये ग्रेनरीज है. ग्रेनरीज मतलब क्या, यहाँ फूड ग्रेन स्टोर होते हैं. सो जब भी ड्रॉट आएगा, जब भी फेमाइन आएगा, जब भी ड्रॉट नहीं, जब भी फेमाइन आएगा, तो ये ग्रेनरीज में से सामान निकाल के हम लोगों में बांटेंगे. ये सब कुछ चीज़ें हमें अब तक डिसाइफर नहीं हुआ है, डिकोड नहीं हुआ है, इसके ऊपर स्टडी चालू है. ठीक है, सो यहाँ दिया है कि फोर पिलर्स है, ये सब ग्रेनरीज आपने देखा, फोर पिलर्स है, देन ये ग्रेनरीज है. ठीक है, देन रॉयल ऑर्डर. रॉयल ऑर्डर मतलब क्या, किंग का हुक्म है. किंग ने एक ऑर्डर निकाला है कि जब भी ग्रेनरीज, जब भी एक्सेस फूड ग्रेन्स होगा तो ग्रेनरीज में स्टोर करो, और बाद में जब भी फेमाइन होगा, जब भी खाने की कमी होगी, तभी डिस्ट्रीब्यूट करो. यहाँ से हमें पता चलता है. सो ये कॉपर प्लेट देख के हमें पता चलता है कि जब भी मौर्यन एम्पायर था तभी किंग पब्लिक के बारे में या अपने अपने किंगडम में जो लोग रहते हैं उनके बारे में अच्छी चीज़ें सोचता था. उनके जब भी, उनको जब भी प्रॉब्लम होगा, वो प्रॉब्लम से बचने के लिए उसने कुछ उपाय किए थे. सो वी कैन राइट दैट इन द आंसर. ओके, ये थर्ड आंसर है, आपको खुद लिखना है. यू हैव टू राइट दिस आंसर, यू हैव टू गो थ्रू दिस पैराग्राफ एंड यू हैव टू राइट दिस आंसर, एंड दिस विल बी फॉर टू मार्क्स. वन फर्स्ट क्वेश्चन एंड सेकंड क्वेश्चन विल बी फॉर वन मार्क्स, थर्ड क्वेश्चन विल बी फॉर टू मार्क्स. ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन आता है. ये बहुत ईजी है, आना ही चाहिए आपको क्योंकि पैसेज दिया हुआ है. आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन इन डिटेल. वॉट इज मार्क्सिस्ट हिस्ट्री. मार्क्सिस्ट हिस्ट्री के बारे में डायरेक्टली आंसर आपको अवेलेबल है इसमें. मार्क्सिस्ट बेसिकली कौन है, जो कार्ल मार्क्स को मानते थे. कार्ल मार्क्स के जो विचार है, जो वर्कर्स के बारे में, पीजेंट्स के बारे में सोचता था, इंडस्ट्रियल रिलेशंस थे, इंडस्ट्रीज में जो काम करते हैं लोग, जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन कंट्रोल करते हैं, जैसे जो जिनके पास, जिनका इंडस्ट्री होता है वो सब कंट्रोल करते हैं. वर्कर्स तो काम करते हैं लेकिन प्रॉफिट जाता है इंडस्ट्रियलिस्ट को. तो ऐसे जो लोग हैं जो सोचते हैं कि वर्कर्स का भला होना चाहिए, तो ये मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन है जिन्होंने वर्कर्स के बारे में, पीजेंट्स के बारे में, फार्मर्स के बारे में लिखा. सो यहाँ मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस के बारे में दिया हुआ है. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए, कॉम्रेड श्रीपाद अमृत डांगे. जब भी कम्युनिस्ट पार्टी बना था इंडिया में तभी श्रीपाद अमृत डांगे उसके फाउंडर मेंबर थे, और बाकी लोगों का भी नाम दिया हुआ है. तो ये पैराग्राफ आपको लिखना है, ये फोर मार्क्स के लिए आएगा. तो ये पूरा आपको लिखना पड़ेगा फोर मार्क्स के लिए. मिनिमम एट पॉइंट्स तो आपके आने चाहिए, या फिर जो बुक में दिया हुआ है उतना सब पूरा आपको लिखना चाहिए.
What is the contribution of इतिहासाचार्य वी के राजवाड़े टू हिस्टोग्राफी? वी के राजवाड़े, उनके बारे में एक अलग दिया हुआ है. वी के राजवाड़े ने, उनका बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है. मराठी में उन्होंने बुक्स लिखे जो हिस्ट्री के बारे में बुक लिखे, लिंग्विस्टिक्स, लैंग्वेज कैसे स्टार्ट हुआ, उसकी डेवलपमेंट कैसे हुई, देन वर्ड्स कैसे स्टार्ट हुए, ग्रामर, मराठी ग्रामर के बारे में सब लिखा हुआ है. उनका मानना था कि हमारा हिस्ट्री हमें खुद लिखना चाहिए. वी शुड, ही वॉज ऑफ द फर्म ओपिनियन दैट वी शुड राइट अवर ओन हिस्ट्री. ही कंप्लाइड, ही कंपाइल्ड एंड एडिटेड 22 वॉल्यूम्स ऑफ मराठ्यांची इतिहासाची साधने. मराठी मतलब कौन? जो मराठा छत्रपती शिवाजी महाराज, उन्होंने जो स्वराज्य स्थापन किया था, वो पेशवा, उनके छत्रपती शिवाजी महाराज के बेटे, उनके बाद पेशवाज, उन सभी लोगों ने उसको बहुत बड़ा किंगडम बना दिया था. तो मराठास के जो हिस्ट्री है उसके ऊपर वी के राजवाड़े ने 22 वॉल्यूम्स 22 पार्ट्स में बड़े बड़े बुक लिखे. ठीक है, ही रोट वेरी स्कॉलरली प्रीफेस ऑन ईच ऑफ द 22 वॉल्यूम्स. तो उसका प्रीफेस होता है बुक का, जो इंट्रोडक्शन होता है, वो सब उन्होंने लिखा है उस पर. ठीक है, देन उनका मेन इंटेंशन क्या था, बोलना क्या था कि हमारा हिस्ट्री हमें खुद लिखना चाहिए, क्योंकि अगर कोई और लिखेगा तो उसको ट्विस्ट करेगा, गलत तरीके से बताएगा. तो ये सब आप लिख सकते हो. तो ही इंसिस्टेड दैट हिस्ट्री शुड बी रिटन ओनली बाय यूजिंग ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट. ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट हमें यूज करना है. तो हिस्ट्री मतलब ये नहीं कि वहाँ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी कैसे किया. जैसे आपको पता होगा मुगल किंगडम में बहुत कॉन्स्पिरेंसी होता था, अपने भाई को भी मार देते थे का राजा बनने के लिए. ठीक है, आपके अपने पेरेंट्स को भी कैद कर देते थे. ये सब कॉन्स्पिरेसीज होता था, या बाकी जगह भी होता था किंगडम में. ये सब नहीं लिखना चाहिए हिस्ट्री में. ये सब भी है इंपॉर्टेंट, लेकिन बाकी चीज़ भी लिखना है, जैसे सोसाइटी कैसी थी, लोग कैसे थे. तो वी हैव टू इंक्लूड एवरीथिंग. सो वी के राजवाड़े इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम, वेरी वेरी एग्जाम इंपॉर्टेंट. यहाँ उन्होंने ये जो फाउंडर मेंबर थे भारत इतिहास संशोधक मंडल, संशोधक मतलब क्या, रिसर्च. सो भारत इतिहास संशोधक मंडल इन पुणे, ये भी पॉइंट आप ऐड कर सकते हो. देन राइट इन्फॉर्मेशन अबाउट पोस्ट इंडिपेंडेंस फेमिनिस्ट हिस्टोग्राफी. पोस्ट इंडिपेंडेंस हम बोल रहे हैं, इंडिपेंडेंस के बाद. अभी ज्योतिबा फुले, उन्होंने भी वुमेन के लिए बहुत अच्छा काम किया हुआ है, वुमेन के डेवलपमेंट के लिए, उनके वाइफ ने और उन्होंने. लेकिन ये प्री इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस के पहले, तो ये नहीं आएगा. बाबा साहेब अम्बेडकर के बारे में भी आ सकता है, उन्होंने पहले भी काम किया इंडिपेंडेंस के पहले, बाद में भी किया, लेकिन ज़्यादा उनके बारे में कुछ दिया नहीं है यहाँ फेमिनिस्ट के बारे में. तो हमें यहाँ लिखना है फेमिनिस्ट हिस्ट्री. सो ये दिया है, देखो फेमिनिस्ट मतलब कौन, जो फीमेल के, फीमेल को इंपॉर्टेंस दो, ऐसा बोलते हैं कि फीमेल्स को भी इंपॉर्टेंट इक्वल राइट दो, ऐसे जिनका मानना होता है. ठीक है, तो वुमेन का रोल क्या है, अचीवमेंट्स क्या है उनके, वो सब निगलेक्टेड थे पहले, कोई उनको इंपॉर्टेंस देता नहीं था. तो जब भी वुमेन ने लिखना चालू कर दिया, कुछ मेल ने भी लिखा पहला, बाद में वुमेन ने भी लिखा, तो उन्होंने बताया कि वुमेन का भी जो पोजीशन है उसको रीथिंक करो. ठीक है, सो यहाँ सब एग्जांपल लिख सकते हो. ताराबाई शिंदे, उन्होंने ये बुक लिखा स्त्री पुरुष तुलना. पंडिता रमाबाई ने बुक लिखा द हाई कास्ट हिंदू वुमेन. देन मीरा कौशंबी का बुक है क्रॉसिंग थ्रेशोल्ड्स. ये सब आप एग्जांपल्स दे सकते हो, जो पहले भी हमने डिस्कस किए, सब एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आ सकते हैं. ऐसे आप 8 पॉइंट्स बना के लिख सकते हो. सिर्फ मेन मेन पॉइंट्स याद रखो, पूरा बाहट करोगे तो कभी याद नहीं होने वाला है. देन एक्सप्लेन द फीचर्स ऑफ नेशनलिस्ट हिस्टोग्राफी. नेशनलिस्ट, जैसे मैंने पहले भी बताया, नेशनलिस्ट का मानना क्या होता है कि अपना हिस्ट्री हमें खुद लिखना चाहिए, और जो अपने कंट्री के बारे में, अपने कंट्री के बारे में जो भी गलत गलत चीज़ें लिखी है दूसरों ने, वो क्यों लिखते हैं, क्योंकि हम खुद नहीं लिख रहे अपने बारे में. तो अपना जो ग्लोरी है, अपना जो ट्रेडिशन है, अपने जो अपना जो लैंग्वेज है, या फिर अपना जो भी है, अपना जो इंडिया का जो ग्लोरी है, वो पुराना जो अपना हिस्ट्री है, ग्लोरियस हिस्ट्री है, वो ब्रिटिशर्स ने बताया कि वो गलत है. तो वो हमें चेंज करना है, उनका जो उन्होंने जो भी गलत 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 चीज़ें हमें बताई है, दैट वी हैव टू चेंज. सो देर आर मेनी एग्जाम्पल्स लाइक फॉर एग्जाम्पल इज विष्णु शास्त्री चिपलूनकर. बिकॉज ऑफ हिम मेनी हिस्टोरियंस वेर इंस्पायर्ड इन राइटिंग इन मराठी. इन महाराष्ट्र विष्णु शास्त्री चिपलूनकर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. उन्होंने स्टार्ट किया लिखना कि जो ब्रिटिशर्स ने गलत चीज़ें लिखी है हिस्ट्री में, उसको चेंज करना चालू कर दिया उन्होंने. देन देर आर एग्जाम्पल्स लाइक महादेव गोविंद रानाडे, रामकृष्ण गोपाल भंडारकर, विनायक दामोदर सावरकर. सो उन्होंने क्रिटिकली एनालाइज किया, जो ब्रिटिशर्स ने जो हिस्ट्री लिखा था वो उन्होंने चेक किया, स्टडी किया, डॉक्यूमेंट इकट्ठा किए कि कैसे उन्होंने दिखाया कि कैसे ब्रिटिशर्स ने गलत चीज़ें लिखी है, एंड दे रोट अबाउट इंडियन हिस्ट्री. सो ये लिखना है आपको नेशनलिस्ट हिस्ट्री के बारे में. ठीक है, देन रिव्यू द एंशंट इंडियन हिस्टोग्राफी बेस्ड ऑन फॉलोइंग पॉइंट्स. एंशंट हिस्टोग्राफी, अभी ये चैप्टर के स्टार्टिंग में आता है. अभी 3 सोर्स है हिस्ट्री के एंशंट में. पहले क्या है, ओरल. पहले क्या, लोग लिखते नहीं थे, पेंटिंग्स वगैरह बनाते थे. तो कैसे पता चलता है, हमें कैसा पता चला, हिस्ट्री कैसे पता चलता था पहले, ओरल ही बताते थे, जनरेशन टू जनरेशन पास होता था.
मतलब पेरेंट्स अपने बच्चों को बताते थे, वो अपने बच्चों को बताते थे, उनके जो पोएम्स थे, माइथोलॉजिकल लोर थे, स्टोरीज थे या मेमोरीज थे उनके, कैसे चेंज होते गया सोसाइटी में, हमें कैसे पता चलता है, जब भी हम स्टोरी सुनते तो वो ओरली हिस्ट्री को प्रमोट, हिस्ट्री को ट्रांसफर करते थे एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, और उनके जो पोएम्स है उसमें सब प्रिजर्व होता था, वो सब पोएम्स याद होती थी लोगों को। ठीक है, आज जब भी हम लोग वो पोएम सुनते हैं तो हमें उनके स्टोरीज उसमें सुनाई देती है, तो पता चलता है कि वो टाइम लोग कैसे थे, उनके बारे में सब पता चलता है। सो ओरल सोर्स है, ये ओरल सोर्स है। ठीक है, ओरल ट्रेडिशन। देन कार्व्ड आर्टिकल्स। कार्व मतलब क्या, जैसे बाद में ह्यूमन बींग्स का डेवलपमेंट हुआ तो ह्यूमन बींग ने क्या किया, केव्स बनाना चालू कर दिया, या केव्स बने, कुछ नेचुरल केव्स थे उसके अंदर जाके उन्होंने पेंटिंग्स बनाया या कार्विंग करना चालू कर दिया, स्टोन्स के ऊपर लिखना चालू कर दिया। ये एग्जाम्पल है कि सोहगोरा में जो कॉपर प्लेट मिला है तो उसके ऊपर भी कार्विंग किया हुआ है। ठीक है, ये कार्व्ड एग्जाम्पल्स है, कार्विंग किया हुआ है उसके ऊपर उन्होंने अपने जो भी चीज़ें हैं वो लिखी है। ये पूरी तरीके से हम लोग इसको डिकोड नहीं कर पाए, फ्यूचर में होगा तो और हमें इन्फॉर्मेशन मिलेगा। ठीक है, तो कार्विंग करना चालू कर दिया उन्होंने। कार्विंग मतलब क्या, कि किसी रॉक के ऊपर जाके कार्विंग करेंगे, जैसे मौर्य टाइम पे अशोका ने, अशोका मौर्य ने भी बहुत सारा कार्विंग करके लिखा रखा हुआ है उन नेचुरल रॉक्स के ऊपर, जो उसका आपको पता होगा जो हमारा नेशनल एम्बलम है। ठीक है, वो भी अशोका ने बनाया हुआ है, सारनाथ में है वो। ठीक है, ये सब उन्होंने कार्व करके रखा हुआ है, तो कार्विंग करके उन्होंने अपना जो हिस्ट्री है वो, अपना जो बातें है वो उसमें लिखी है। जैसे अशोका ने, अशोका को अगर कुछ लोगों को बताना था तो वो क्या करता था, किसी स्टोन पे बड़े जाके वो कार्व करते थे या उस पर लिखते थे ताकि लोग पढ़ सके उसे और पता लग सके उनको। लेकिन ये कार्विंग्स आज भी हमारे पास अवेलेबल है, सो दैट इज़ आवर सोर्स ऑफ हिस्ट्री। सो ये कार्विंग है, कार्व्ड एग्जाम्पल क्या है कि उन्होंने कार्विंग करके कॉपर के ऊपर या स्टोन्स के ऊपर लिखा, पूरी तरीके से हुआ नहीं है। जैसे यहाँ हरप्पन सिविलाइजेशन का भी है, वो राइटिंग उनको आता था लेकिन वो अब तक हम लोग डिसाइफर नहीं कर पाए। देन रिटन लिटरेचर, रिटन लिटरेचर हमारे पास है, महाभारत है, रामायण है, इसके रिटन लिटरेचर अवेलेबल है। यहाँ भी ये रिटन लिटरेचर है हरप्पन सिविलाइजेशन में, लेकिन अब तक, सॉरी, यहाँ हरप्पन सिविलाइजेशन में लेकिन अब तक डिकोड नहीं हो पाए। ठीक है, जब डिकोड होगा आगे तो हमारे लिए अच्छा होगा। यहाँ एक एग्जाम्पल और एक है, बाणभट्ट जो बाणभट्ट ने बुक लिखा था हर्ष चरित्र। हर्ष मतलब क्या, किंग का नाम था, किंग हर्ष। ठीक है, किंग हर्ष 7th century में रूल करता था। उसका जो बायोग्राफी है उसका नाम है हर्ष चरित्र, दैट वॉज रिटन बाय बाणभट्ट। दिस इज अ एग्जाम्पल ऑफ एंशंट इंडिया हिस्ट्री, रिटन एग्जाम्पल ऑफ एंशंट इंडियन हिस्ट्री, कि अगर 7th century का हिस्ट्री हमें पढ़ना है तो बाणभट्ट ने लिखा हुआ बुक हम पढ़ सकते हैं। नेम ऑफ द बुक इज हर्ष चरित्र। देन राइट डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन अबाउट द हिस्टोरिकल लिटरेरी डॉक्यूमेंट्स ऑफ बखर। ये बखर के बारे में ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया है, वही आपको लिखना है। ठीक है, ये पूरा आपको जितना बखर के बारे में लिखा है पूरा लिखना है, ये 4 marks के लिए क्वेश्चन आता है। बखर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बोर्ड में शायद आ भी चुका है पहले। ओके, सो दिस इज द सेकेंड वीडियो, सेकेंड चैप्टर। आई होप दिस वीडियो विल बी हेल्पफुल टू यू। इफ यू हैव अंडरस्टूड प्लीज शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स एंड प्लीज सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोज। वाइल यू आर सब्सक्राइबिंग डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल बटन। सो इफ यू आर प्रेसिंग द बेल बटन यू विल गेट द नोटिफिकेशन रिगार्डिंग न्यू वीडियोज। Again, thank you for